अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तो गाइस आज वीडियो बनाने का मकसद ये है, आज हम जा रहे हैं हमारे सैयद साहब का बकरा लेने के लिए। हम जा रहे हैं पड़गा, जो अंबरनाथ से करीब 30 किलोमीटर की दूरी पर है। काफ़ी माशाल्लाह बकरा लिए सैयद साहब ने, जो आगे हम आपको दिखाएंगे इस वीडियो में। तो आप लोग वीडियो में बने रहे लास्ट तक। अभी हम बस सफ़र के लिए निकल रहे, ये हमारी गाड़ी है। भाई किधर पहुंचे? गाइस हमें जरा भूख लग रही थी, तो हम अभी यहाँ पे एक छोटा सा स्टॉप लिए। बारिश काफ़ी हो रही थी, अभी बारिश भी रुक गई है। अभी हम एक वड़ा पाव खाएंगे और एक चाय पियेंगे। तो आप लोग बने रहिए हमारे साथ एंटरटेनमेंट के लिए। तो गाइस नाश्ता अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के शुक्र से हमने नाश्ता वगैरह कर लिया। अभी हम एडिलाइड फूड मार्ट जा रहे हैं। हम वहाँ पर बकरों के लिए अच्छा खाना मिलता है। तौफीक भाई, और ये हमारे तौफीक भाई का CNG पंप गुजरात गैस। तौफीक भाई यहाँ पर रहेंगे, मिलेंगे इंशाल्लाह। हम वापसी में मुलाकात करेंगे तौफीक भाई से। तो अभी हम जा रहे हैं एडिलाइड फूड मार्ट। वहाँ पे हम बकरों के लिए अच्छा ताज़ा खाना लेंगे, जिससे बकरे 2 दिन में खा के थोड़ा अपने आप में तंदुरुस्ती महसूस करें। तो आप देख रहे हैं जैसा यहाँ पे हम गोट फार्म के पास भी आ चुके हैं। अल अहमद हमारा ये गोट फार्म है, जो देख रहे हैं सामने अल अहमद गोट फार्म। ये हमारे फैसल भाई गाड़ी चला रहे। अस्सलाम वालेकुम। और ये हमारे मोफिस भाई जो बाजू में बैठे हैं। और ये हमारे माइब भाई, मारूफ भाई, हुसैन भाई, ये फार्म है। अच्छा, तो सैयद साहब ने बता दिया हमारे ये फार्म है। यहाँ पर हम आएंगे अल अहमद गोट फार्म में। बट अपने को वहाँ पे एडिलाइड, पहले हम जा रहे हैं एडिलाइड फूड मार्ट। तो हम वहाँ पर जाके पहला बकरों का खाना वगैरह लेंगे। तो वहाँ पर खाना लेकर फिर हम आपसे राब्ता कायम करेंगे। हम ले रहे हैं प्रीमियम गोट ग्रेन्स हम ले रहे हैं हमारे बकरों के लिए, जो बहुत अच्छी सेहत बनाए रखता है। शीश भाई पत्ती लेना है आपकी, हरी पत्ती जो, हाँ हरी पत्ती, ये हरी पत्ती हम ले लिए। और एक रस्सी लेना है मैडम, जिससे हमारा बकरा और खूबसूरत दिखे। एक रस्सी लेंगे भाई, बेल्ट भी लेते हैं। हाँ, वो गले वाला बेल्ट एक लेना है। कौन सा बेल्ट लेंगे? ये वाला लेंगे। हाँ चलो, फैसल भाई निकाल दिए। चलो ठीक है भाई, इसका बिल कर दो। गाइस हम पहुंच गए अल अहमद गोट फार्म पर। बस ये अब हमारी गाड़ी अंदर जा रही है। माशाल्लाह से हम पहुंच गए हैं, अल्लाह के करम से अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पर बकरे काफ़ी खूबसूरत और काफ़ी अच्छे दिख रहे हैं। तो अब हम जा रहे हैं हमारे बकरे के पास। वीडियो में बने रहिए, आगे हमारा बकरा दिखाते हैं। सरप्राइज। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फिर से आपका एक बार खुशामदीद है हमारे फेवरेट चैनल द अननोन वन में। आपका जो 1 साल से इंतज़ार था वो अब अल्हम्दुलिल्लाह पूरा होने जा रहा है। 2024 का बुर्राक अभी आपके सामने पेश होने वाला है। आइए।
भाई निकालो माशाल्लाह। तो भाई ये रहा हमारे इस साल का बकरा बुर्राक। लो भाई मोहफुज भाई। सो रहे हैं, ये है हमारा फुल लुक हमारे बकरे का बुर्राक। माशाल्लाह से 79-80 के बीच में तुला है। हीट वेव की वजह से 5 किलो ये रिवर्स हो गया, लेकिन फिर भी माशाल्लाह अच्छा वेट गेन किया। ये हमारे शराफत भाई जिन्होंने ये बकरे की बहुत देखभाल करी, और ये हमारा गोलू और ये सारे हमारे भाई लोग हैं जिन्होंने ये बकरे का काफ़ी अच्छा संभाला करा। अभी हम इसको डिलीवरी ले रहे हैं, इंशाल्लाह आगे का व्लॉग घर पे जाके कंटिन्यू करेंगे। अफान भाई जो अल अहमद गोट फार्म के ओनर है, माशाल्लाह से अफान भाई कैसा रहा आपका यहाँ पे सर स्टार्ट करे कैसा? बहुत अच्छा। लेकिन अफान भाई ने जो हमें बकरा निकाल के दिए माशाल्लाह से A1 क्वालिटी और बेस्ट सर्विस। इतने सब जगह पे अफान भाई सबके बकरे जहाँ पे रिवर्स हो रहे थे आपने सबको स्टेबल रखा माशाल्लाह से, जज़ाकल्लाह खैर। बेशक भाई एक बार ज़रूर विजिट करना अल अहमद गोट फार्म, जहाँ किसी को कुछ समझ में नहीं आए। और ये है CNG पंप के बाजू में, फर्स्ट फार्म है पड़गा पे। हमारा बकरा अभी लोड हो चुका है। हाँ भाई बांध दो, वो उसी को बांध दो भाई, ना रस्सी अपनी है। ये है माशाल्लाह हमारा बुर्राक, हमारे सैयद मुहाफिज भाई और सैयद फैसल साहब का।